लड़की अपने बॉयफ्रेंड से बात कर रही होती है। तभी घर का नौकर उसके पति को मिरर में यह सब दृश्य दिखाता है। फिर उसका पति पूछता है, तुम यह क्या कर रही हो? तो लड़की बोलती है, मैं तो ऑनलाइन शॉपिंग कर रही हूं। तो फिर लड़का बोलता है कि तुम अंदर जाओ, मैं जा रहा हूं। फिर वह फौजी होल में ही छुप जाता है। अगर आप श्री राम के भक्त हो तो चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब करें। कुछ देर बाद उसका बॉयफ्रेंड घर आता है तो लड़की अपने बॉयफ्रेंड को बेड पर बैठाकर बातें करने लगती है। लड़का बोलता है, तुम अपने पति को छोड़ क्यों नहीं देती? लड़की बोलती है, कुछ दिन बाद छोड़ दूंगी, अभी तो वह 4 महीने तक नहीं आएगा। तुम इतने दिन मेरे साथ रह सकते हो। फिर उसका पति गेट खोलकर बोलता है कि इतने दिन क्यों, मैं तुम्हें अभी छोड़ देता हूं।